अगर ऐसी खांसी हो रही है तो एक आसान घरेलू तरीका बता रहा हूँ। एक नींबू को हल्का सा आग पर भून लें, फिर उसे काट कर उसका रस निकाल लें। उसमें थोड़ा सा सेंधा नमक मिलाकर धीरे धीरे पी लें। गर्म नींबू का रस गले में जमा कफ को ढीला करने में मदद करता है, जिससे उसे बाहर निकालना आसान होता है और की परेशानी में आराम मिलता है। यह वीडियो अपने घर वालों के साथ जरूर शेयर करें। ऐसे ही वीडियो पाने के लिए हमारे पेज के साथ जुड़े रहें और लाइक कर दें जरूर।